آپ دیکھ رہے ہیں آن لائن میڈیا گلوبل پر اور ہمارا آج کا عنوان ہے روزے کی فضیلت اور روزے کی اہمیت. سب سے پہلے کہ روزے کا الگ بھی مانا ہے کسی چیز کو ترک کر دینا چھوڑ دینا. اس کی مثال قرآن مجید میں سورہ مریم سے دی جاتی ہے. اللہ رب العزت نے حضرت مریم کے اس قول کو بیان کیا انی نظرت للرحمن صفاً فلن اکلم اليوم انسیا, کہ میں نے اللہ کے لیے منت مانی ہے, آج کے دن میں کسی سے کلام نہیں کروں گی. یعنی میں نے کلام پر چھوڑ دیا ہے, کلام پر ترک کر دیا ہے. اور شریعت میں روزے کا معنی ہے غروب فجر سے غروب آفتاب تک کھانے پینے اور عمل تسبیح سے رکے رہنا, اس کو روزہ کہا جاتا ہے. یاد رکھیں اسلام میں سب سے پہلے عاشورہ کا یعنی دس محرم الحرام کا روزہ فرض ہوا, اور بہرکیشی کی روایت یہ ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مدینہ پاک تشریف لائے تو آپ ہر مہینے میں تین روزے رکھا کرتے تھے. پھر جب رمضان المبارک کے روزے فرض ہوئے تو رمضان المبارک کے روزوں کے فرض ہونے کی وجہ سے باقی جو روزے تھے ان کی فرضیت منسوخ ہو چکی تھی. اب صرف اور صرف رمضان المبارک کے روزے فرض ہیں, اور رمضان المبارک کے روزوں کی فرضیت قرآن مجید سے ثابت ہے. ارشاد خدا ہوتا ہے یا الذین آمنوا اے ایمان والوں کتب علیکم الصیام, تم پر روزے فرض کیے گئے ہیں. کما کتب علی الذین من قبلکم, جیسا کہ ان لوگوں پر فرض کیے گئے تھے جو تم سے پہلے گزرے تھے. لعلکم تتقون, تاکہ تم تقوی حاصل کرو, تقوی کی دولت کو نصیب کرتا ہے. اب کما ہوتے جیسے ان لوگوں پر فرض ہے جو تم سے پہلے گزرے تھے, اس آیا میں یہ لفظ بتاتے ہیں کہ ہم سے پہلے بھی لوگوں پر روزے فرض تھے. جیسا کہ ایام جاہلیت میں کفار روزہ رکھتے تھے دس محرم الحرام کو, کیونکہ اس دن کعبۃ اللہ کا اعلان تبدیل کیا جاتا تھا, اور دس محرم الحرام کو ہی مدینہ کے یہودی روزہ رکھتے تھے. اس لیے کہ اس دن اللہ تعالیٰ نے قوم بنی اسرائیل کو فرعون اور اس کے ظلم سے نجات دلائی. روزے کا مقصد بیان کرتے ہوئے اللہ رب العزت نے فرمایا لعلکم تتقون, تاکہ تمہیں تقوی کی دولت نصیب ہو. یہ روزے کا مقصد ہے. اگر روزہ رکھنے کے بعد تقویٰ کی دولت نصیب ہوئی تو سمجھ لیں ہمارا روزہ اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو چکا ہے, اور اگر روزہ رکھنے کے باوجود تقویٰ کی دولت نصیب نہیں ہوئی پھر ہمیں سمجھ جانا چاہیے کہ ہمارا روزہ اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوا. اس کی مثال قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے جب نماز کا مقصد بیان کیا تو ارشاد فرمایا ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, بے شک نماز برائی اور بے حیائی سے روکتی ہے, منع کرتی ہے, باز رکھتی ہے. اب اگر کوئی شخص نماز پڑھے, نماز پڑھ کے وہ برائی کو اور بے حیائی کو چھوڑ دے, برائی اور بے حیائی کو ترک کر دے, تو سمجھ جائے اس کی نماز اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو چکی ہے. اور اگر نماز پڑھنے کے باوجود وہ برائی اور بے حیائی کا ارتکاب کرتا ہے, برائی اور بے حیائی کا مرتکب رہتا ہے, تو پھر سمجھ جانا چاہیے کہ اس کی نماز اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوئی.
तो ये रोजे का मकसद है ताकि तुम्हें तक्वा की दौलत नसीब हो। अब इस बात को इस हदीस से भी समझा जाता है जिसको हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं। अन अबी हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है अस्सियामु जन्नत फरमाया रोजा जन्नत है। इसका मतलब यह है कि रोजा जहन्नम से साल है कि ये रोजा इंसान को जहन्नम से रोकता है, ये रोजा इंसान को जहन्नम के करीब नहीं जाता है। आगे हम इसके समझते हैं फला यलफस वला यजहल रोजा रखे के कोई शख्स फजूल कलाम न करे और जहालत की बात भी नहीं करे। यानी ये रोजे का मकसद से है कि ना कोई जहालत की बात की जाए और ना फजूल कलाम किया जाए। अब अगर रोजा रखे कोई शख्स सारा दिन दूसरों की गीबत में मसरूफ रहे, सारा दिन झूठ बोलने में लगा रहे थे और सारा दिन फजूल गोई में लगा रहे थे तो समझ रहे हैं उसने रोजे के मकसद को ना पाया और वह रोजे के मकसद से दूर ना रहा। और इसी हदीस में कहा गया वा इन मकरूह कातल औ शाता हु और अगर कोई शख्स रोजादार से लड़े झगड़ा करे या उसे गालियां दे तो फिर रोजादार का यह हक बनता है फल बिल्कुल इन्नी सारे गुण रहता है कि वो शख्स कहे कि मैं रोजादार हूं और ये कलाम उसके साथ दो मन दो मरतबा कहे कि मैं रोजादार हूं। यानी ये बदले में ना उसे गालियां दे, बदले में ना उसे झगड़ा करे, ना कोई फजूल कलाम ना करे ताकि ये शख्स रोजे के मकसद को पा पाए। आगे हदीस के लफ्ज करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया वल्लजी नफ्सी बियदिही उस जात की कसम जिसके कब्जा कुदरत में मेरी जान है लबरूफ फमिसाले में अतिया तो इंदल्लाह के लिए इलेस फरमाया कि रोजादार के मुंह की बू अल्लाह रब्बुल इज्जत के हां कस्तूरी की खुशबू से भी ज्यादा पसंदीदा है। आप देखिए रोजादार का कितना मकाम है मेरे रब के सामने कि उसके मुंह की बू अल्लाह रब्बुल इज्जत को कस्तूरी और मुश्क की खुशबू से भी ज्यादा पसंदीदा है, ज्यादा मकाम है। क्यों? वजह यह है कि यह जो तो ताम व शराब हो व शफा हो में नजर अल्लाह फरमाता है कि वो इंसान मेरी वजह से महज मेरी रजा को पाने के लिए वो खाना छोड़ देता है, वो पीना छोड़ देता है, वो अपने नफ्स की ख्वाहिशात को छोड़ देता है मिन अजल मेरी जात की वजह से। तो अल्लाह फरमाता है अस्सियाम ली रोजा मेरे लिए है और बहाना अजरी भी मैं खुद अल्लाह उसकी जजा भी अता फरमाऊंगा, मैं खुद उसकी जजा भी दूंगा। मजीद बहुत सारी अहदीस हैं जिनसे रोजे की फर्जियत और रोजे की अहमियत का अंदाजा किया जा सकता है। जैसा कि मुस्लिम शरीफ की हदीस है और मिश्कात शरीफ में भी हदीस मुबारक मौजूद है। इसके रावी भी हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि करीम अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया इदा दखल रमजान फतहत अबवाब السماء जब रमजान का महीना आता है तो आसमान के दरवाजों को खोल दिया जाता है। आसमान के दरवाजे खोलने का मतलब यह है कि अल्लाह की रहमत के दरवाजों को खोल दिया जाता है, बरकात के दरवाजों को खोल दिया जाता है। आसमान के दरवाजों को खोलने का मतलब यह है कि अल्लाह के फजल व करम के दरवाजों को खोल दिया जाता है, अल्लाह के जुदो सहार के दरवाजों को खोल दिया जाता है, अल्लाह के लुत्फ व इनायात के दरवाजों को खोल दिया जाता है। वफी रिवायत है खुद है अब्वाब जन्नत और एक दूसरी हदीस में है कि जन्नत के दरवाजों को खोल दिया जाता है। माह मुकद्दस की आमद से पहले अल्लाह रब्बुल इज्जत तीन फैसले फरमाता है, दो फैसले एक फैसला कि अल्लाह रब्बुल इज्जत आसमान के और जन्नत के दरवाजों को खोल देता है, मजीद दो फैसले इंशाअल्लाह इसको मुख्तसर से करेंगे। रमजान और सब्र का ये साथ नेचुरल है, जैसे सहर और अफ्तार में आपके फेवरेट जामे शीरी का साथ नेचुरल है। लाइट लाइट रिफ्रेशिंग गर्शी जामे शीरी
हफ्ते के बाद फिर आपकी बारगाह में हाजिर हूं। तो मैं फिर रहा था कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इस माहे मुकद्दस की आमद से पहले तीन फैसले फरमाता है। पहला फैसला, आसमानों के दरवाजों को खोल दिया जाता है। दूसरा फैसला, वगुल्लत अबवाब जहन्नम, जहन्नम के दरवाजों को बंद कर दिया जाता है। जन्नत के दरवाजों का खुल जाना और जहन्नम के दरवाजों का बंद हो जाना, अब ये अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से एक ऐलान होता है कि तुम्हारे पास ऐसा माहौल है, मैं अल्लाह ने तुम्हें एक ऐसा माहौल अता कर दिया है कि जिस माहौल में तुम्हारे लिए जन्नती बनना निहायत आसान काम है और जहन्नमियों वाले आमाल तुम्हारे लिए मुश्किल है। यानी इस माहौल में कि जिस माहौल में जन्नत के दरवाजे खुले हुए और जहन्नम के दरवाजे बंद हों, अब भी अगर कोई अच्छे आमाल करके जन्नती ना बन सके तो ये उसका अपना मुकद्दर है, ये उसका अपना नसीब है। तीसरा फैसला मेरे अल्लाह का जो इस माहे मुकद्दस की आमद से पहले होता है वो ये है, वसुलसिला शयातीन, शयातीन को जकड़ दिया जाता है, जंजीरों के साथ बांध दिया जाता है। शयातीन उनको जब बांध दिया जाता है, याद रखें दो अवामिल ऐसे हैं जो इंसान को गुनाह की तरफ खींचते हैं, इंसान को गुनाह की तरफ मायल करते हैं। एक खारजी आमिल है, वो शैतान है, और एक दाखली आमिल है, वो इंसान का अपना नफ्स है। तो खारजी आमिल शैतान, उसे अल्लाह रब्बुल इज्जत बांध देता है, जकड़ देता है। और हदीस के लफ्ज़ में शयातीन जमा का लफ्ज़ बोला गया, मतलब ये है कि शैतान को भी जकड़ा जाता है, उसकी सारी ज़ुर्रियत को भी जकड़ा जाता है, सारे उन सब को बांध दिया जाता है। अब एक ऐसा आमिल है जो इंसान का अपना नफ्स है, ये इंसान को गुनाह की तरफ माइल करता है, इंसान को गुनाह की तरफ खींचता है। तो इसी नफ्स की इस्लाह करने के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें रोजा अता फरमाया है, ताकि हम अपने नफ्स की इस्लाह कर सकें। एक दूसरी हदीस में आता है रोजे की फजीलत को बयान करते हुए, करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अन नबी हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु कहा, हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, वो फरमाते हैं قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन सामा रमजान ईमानन व इहतिसाब गुफिर लहु मा तकद्दमा मिन ज़म्बिही। जो शख्स ईमान के साथ और इखलास के साथ रमजान मुबारक के रोजे रखे, हुजूर ने फरमाया कि उसके साथ का सारे गुनाहों को अल्लाह रब्बुल इज्जत माफ फरमा देता है, उसके गुनाहों पे माफी का कलम फेर दिया जाता है। लेकिन दो शर्तें हैं, पहली शर्त है ईमानन, ईमान के साथ। आमाल दर्जाए कमाल तक पहुंचने के लिए ईमान के मोहताज होते हैं। अगर ईमान है तो आमाल है, ईमान नहीं है तो आमाल नहीं है। मिसाल के तौर पे अगर एक काफिर वुजू करके मस्जिद में आ जाए और कयाम में खड़ा रहे, रुकू करे, सजदा करे, तशहुद में बैठे, उस काफिर के इस अमल को आप वर्जिश तो कह सकते हैं, प्रैक्टिस तो कह सकते हैं, नमाज नहीं कह सकते, इसलिए कि उसके सीने में ईमान नहीं। इसी तरह अगर कोई काफिर काबतुल्लाह के साथ चक्कर लगाए, आप इसे नसीब का चक्कर तो कह सकते हैं, हज नहीं कह सकते, तवाफ नहीं कह सकते, इसलिए कि उसके सीने में ईमान नहीं है। बिल्कुल इसी तरह अगर एक काफिर सुबह से शाम तक भूखा रहे, प्यासा रहे, उसके इस फेल को आप भूख हड़ताल को कह सकते हैं, रोजा नहीं कह सकते। आमाल दर्जाए कमाल तक तब पहुंचते हैं जब सीना ईमान के नूर से रोशन हो, और अगर सीना ईमान के नूर से खाली है तो कोई भी अमल अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं है। यह पहली शर्त है। और दूसरी शर्त है वक्त साबन, इखलास के साथ। आमाल में इखलास भी जरूरी है। मिसाल के तौर पे अगर कोई शख्स सिर्फ अपनी बीमारी के इलाज के लिए रोजा रखे और उसकी नीयत सवाब की ना, उसकी नीयत अजर की ना हो, तो यकीनन उसके लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में कोई अजर नहीं है, कोई सवाब नहीं है।
क्योंकि उसकी नीयत में महज बीमारी का इलाज था, इखलास नहीं था। और उसे रोजे की जज़ा तब मिलती जब उसकी नीयत में, जब उसके दिल में अल्लाह की रज़ा को पाना मंसूर होता और जब उसकी नीयत ये होती कि मैं अपने अल्लाह को राजी कर दूंगा। तो ये दो शर्तें जब पाई जाएंगी फिर उसके लिए जज़ा ये है वो फिर ही उसके पिछले सारे गुनाहों को मुआफ़ फरमा दिया जाता है। इसी हदीस का दूसरा हिस्सा हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन कामा रमदान ईमान व इहतिसाबा गुफिर लहू मा तक़द्दम मिन ज़म्बिह। जिस शख्स ने ईमान के साथ और इखलास के साथ रमजान मुबारक की रातों में क़याम किया, यानी नमाज तरावी को इखलास के साथ अदा किया, तो फिर उसकी जज़ा ये है कि उसके पिछले सबका तमाम गुनाहों को अल्लाह रब्बुल इज्जत मुआफ फरमा देता है और उसके गुनाहों पर माफी का कलम कर दिया जाता है। और इसी हदीस का आगे तीसरा जुमला यह है, करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन कामा लैलतुल कद्र ईमानन व इहतिसाबन गुफिर लहू मा तक़द्दम मिन ज़म्बिह। कि जो शख्स लैलतुल कद्र में ईमान के साथ और इखलास के साथ क़याम करे और अल्लाह रब्बुल इज्जत की इबादत करे, तो करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अल्लाह रब्बुल इज्जत उसके पिछले तमाम गुनाहों को मुआफ फरमा देता है। और ये जहां ये जिक्र है कि उसके गुनाहों को मुआफ कर दिया जाता है, यहां गुनाहों से मुराद गुनाहे सगीरा है। गुनाहे सगीरा अल्लाह रब्बुल इज्जत इस इबादत की वजह से और इन इबादात की वजह से मुआफ फरमा देता है। अब मजीद इंशाल्लाह हाजिर होते हैं एक मुख्तसर से वक्त। एक और हदीस में करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان في الجنه بابا। हुजूर ने फरमाया जन्नत में एक दरवाजा है, يقال له الرجان, उस दरवाजे को रजान कहा जाता है, ये उस दरवाजे का नाम है। يدخل منه السائلون يوم القيامه। हुजूर ने फरमाया कि जन्नत के इस दरवाजे से सिर्फ और सिर्फ रोजादार ही दाखिल होंगे। ला यदखुलु अहदुन गैरुहु, इस दरवाजे से रोजादारों के अलावा कोई दूसरा दाखिल नहीं हो सकेगा। अब ये कितना एजाज है कि रोजादारों के लिए जन्नत में एक खास दरवाजा है और उससे सिर्फ रोजादारों को ही गुजारा जाएगा और वो इस तरह शान के साथ और एजाज के साथ जन्नत में दाखिल हो जाएंगे। कयामत के दिन निदा दी जाएगी, युकालु एना सारिमून, आवाज दी जाएगी कि रोजादार कहाँ है, वो लोग कहाँ हैं जिन्होंने अल्लाह की रजा के लिए सुबह से शाम तक भूख प्यास और अपनी शहवात को अल्लाह की रजा के लिए छोड़ा। बुलाया जाएगा, निदा दी जाएगी कि वो लोग कहाँ हैं, फयकूमूना, तो रोजादार खड़े होंगे, ला यदखुलु मिन्हु अहदुन गैरुहुम, रोजादारों के अलावा कोई एक भी उस दरवाजे से दाखिल नहीं होगा। जब रोजादार फैदा दाखिल, जब रोजादार उस बाबुर रियान से दाखिल हो जाएंगे और वो सारे जन्नत में चले जाएंगे, तो उबलेगा, उस दरवाजे को बंद कर दिया जाएगा और किसी और को उस दरवाजे से गुजरने की इजाजत नहीं दी जाएगी। यकीनन ये एजाज है रोजादार का कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसे इतनी इज्जत से और उसे इतने एहतराम से नवाजा कि उसके लिए जन्नत में एक अलग दरवाजा रखा ताकि उस दरवाजे से दाखिल होके रोजादार अपने आमाल की जजा पा सके। दूसरी हदीस शरीफ में आता है, करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हजरत अब्दुल्लाह बिन अमर रजी अल्लाह तआला अन्हु इस हदीस के रावी हैं, कहते हैं कि हुजूर ने फरमाया, अस्सियाम वल कुरान यशफाअनि लिल अब्द, रोजा और कुरान ये दोनों बंदे की शफाअत करेंगे, अल्लाह से सिफारिश करेंगे। रोजा भी कहेगा या अल्लाह इसे माफ कर दे और कुरान भी कहेगा या अल्लाह इसे माफ फरमा दे।
यकूल सियाम सबसे पहले रोजा कहेगा, ऐ रब्बी इन्नी मनातु तहाम वशाबात, ऐ मेरे अल्लाह मैंने इस इंसान को खाने पीने से रोके रखा और शहवात से रोके रखा और ये मेरी वजह से न खा सका न पी सका और न अपने नफ्स की ख्वाहिशात को पूरा कर सका, या अल्लाह इसे मैंने मना करके रखा रोके रखा, फशफ़ेनी फी है तू मेरी शफात इसके हक में कबूल फरमा। जब ये रोजा अल्लाह की बारगाह में अर्ज करेगा फिर उसके बाद वयकूल कुरान, कुरान कहेगा मनअतुहुन नौमा बिललैल, या अल्लाह मैंने इसे रात को सोने से रोके रखा कि ये रात को सोता नहीं था बल्कि नमाज़े तरावी में जाके मेरी तिलावत सुनता था और शौक से मुझे सुनता था, तेरा कलाम समझ के मुझे समाअत करता था, या अल्लाह फशफ़ेनी फीहे मेरी शफाअत मेरी सिफारिश इस बंदे के हक में कबूल फरमा ले। जब रोजा की सिफारिश करेगा, जब अल्लाह का कलाम भी उस इंसान की सिफारिश करेगा तो फयुशफ़ाने, अल्लाह रब्बुल इज्जत रोजे की सिफारिश को भी कबूल फरमाएगा और कुरान की सिफारिश को भी कबूल फरमाएगा और इन दोनों की सिफारिशों को कबूल फरमा के अल्लाह रब्बुल इज्जत उस इंसान की बख्शिश फरमा देगा। यकीनन इन अहादीस से हर एक को यह समझ आ जानी चाहिए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने रोजे को कितनी फजीलत और कितनी अहमियत दी है और करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह में रोजादार की और रोजे की कितनी फजीलत है कितनी अहमियत है। अल्लाह रब्बुल इज्जत की पाक बारगाह में दुआ है कि खालिक लम यज़ल हमें इखलास के साथ इस माह के रोजे रखने की तौफीक नसीब फरमाए। वमा अलैया इल्लल रहमान। रोजे के फजाइल रोजे के मसाइल और किसी भी दीनी और इस्लामी मालूमात के लिए आप हमारे ऑफिशियल चैनल ऑनलाइन मीडिया गैलरी को सब्सक्राइब करें और अपना किसी भी सवाल का जवाब जानने के लिए हमें कमेंट्स में लिख सकते हैं। हो सुबह नूर का आगाज सदाए अजान से, हो मुअत्तर फिजा किरते कुरान से, सर चश्माए फहमो फिरासत है ये वसीलाए हुसूले हिदायत है, जरिया है उसने तलावत लिखा है फैज़े कुरान से खुद को संवार, इस्लाम 360 कुरान और अहदीस मुबारका की वाहिद सबसे जामे मुस्तनद बिल्कुल मुफ्त एप्लीकेशन और सर्च इंजन मोतबर इस्लामी मदारिस और जय्यद उलमाए कराम के भरोसे के साथ जो बना रही है तालीमाते अहदीसो कुरान दौरे जदीद की जरूरियात के मुताबिक हर फर्द के लिए सहलो आसान। इस्लाम 360 दीन में आसानी की जाने एक कदम, प्ले स्टोर और ऐप स्टोर से अभी बिल्कुल मुफ्त डाउनलोड कीजिए।